बार बार सर्दी खांसी, रोज़ एक संतरा आपकी इम्यूनिटी को बना सकता है स्ट्रॉन्ग। अगर आपको बार बार सर्दी खांसी होती है तो ये छोटी सी आदत आपकी लाइफ बदल सकती है। नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे एक ऐसे फल की जो आपकी इम्यूनिटी को नेचुरल तरीके से बूस्ट करता है। इम्यूनिटी बूस्ट करने के लिए सर्दी खांसी से बचाव के लिए संतरे में भरपूर विटामिन सी जो कि इम्यूनिटी को स्ट्रॉन्ग करता है, बार बार होने वाले इन्फेक्शन से बचाव करता है। ये स्किन को ग्लो यानी कि नेचुरल ग्लो प्रोवाइड करता है क्योंकि यह एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होता है जो स्किन को हेल्दी और नेचुरल ग्लो प्रदान करता है। डिटॉक्स, ये बॉडी डिटॉक्स के लिए भी बहुत हेल्पफुल है। टॉक्सिन्स को बाहर निकालने में मदद करता है, बॉडी को फ्रेश जैसा फील करवाता है और एनर्जी को बूस्ट करता है। छोटी छोटी हेल्दी आदतें आपकी बड़ी बीमारियों को बचाव कर सकती हैं। आज से रोज़ एक संतरा ज़रूर खाएं। वीडियो पसंद आए तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।